तो हाय गाइस, आप सभी का वेलकम है एक बार फिर YouTube वाला दोस्त YouTube चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त, हाजिर हो गया फिर से कुछ टॉप ट्रेंडिंग YouTube न्यूज़ लेकर के। तो यार बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलो शुरू करते हैं। तो यार जो हमारी पहली न्यूज़ है वो है अनबॉक्सिंग थेरेपी और टेक्निकल गुरुजी के बारे में। जी हाँ, अनबॉक्सिंग थेरेपी शायद आप लोग को पता हो, इस समय इंडिया में आए हुए हैं। तो यार उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे एक पोस्ट किया कि जस्ट अराइव्ड इन बॉम्बे, tag your favorite Indian tech YouTubers and maybe we can arrange some collab videos while I'm here। तो यारो, और जैसे ही उन्होंने ये ट्वीट किया तुरंत ही नीचे गौरव चौधरी ने अपने तुरंत जस्ट 1 to 3 मिनट्स नहीं एक और उन्होंने भी अपना पोस्ट किया, नमस्ते, वेलकम टू इंडिया, Liu hope you are enjoying your stay, see you tomorrow and I think it's time now for the viewers to enjoy some crazy Indian therapy। तो यार इसके हिसाब से तो मुझे लगता है कि गुरुजी ने तुरंत ही लपक के कमेंट ट्वीट किया है, ये रीट्वीट किया है, तो शायद हम लोग को कुछ टाइम में ही अनबॉक्सिंग थेरेपी और टेक्निकल गुरुजी का कोलैब वीडियो मिल सकता है। गौरव चौधरी और लुइस हिल्सेनस्टेंगर का कोलैब वीडियो मिल सकता है यार। तो बहुत अच्छी बात होगी हमारी यूट्यूब कम्युनिटी को कि मैं आप लोगों को बता दूं कि अनबॉक्सिंग थेरेपी वर्ल्ड के नंबर 1 टेक यूट्यूबर है, वही गौरव चौधरी इंडिया के। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टोरी की तरफ, वो है जेक पॉल के बारे में, एक और आउट ऑफ इंडियन यूट्यूबर। जी हाँ, जेक पॉल को आप लोग जानते होंगे, 1 करोड़ सब्सक्रिप्शन वाला बहुत बड़ा यूट्यूब चैनल है यार। तो जेक पॉल ने आज अपनी ट्विटर हैंडल पे एक पोस्ट किया, इसमें लिखा होता जेक पॉल माय फ्रेंड इन जेल, यानी कि मुझे लगता है कि जेक पॉल का कोई फ्रेंड जेल में है जिसको लेकर उन्होंने वीडियो भी डाला। तो वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, तुम लोग जाके तुरंत वीडियो को देख सकते हो और जानो कि कैसे जेक पॉल के फ्रेंड जो है वो जेल में पहुंच गए। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टोरी की तरफ, वो है ओम प्रकाश यानी शॉर्ट किंग के बारे में, शॉर्ट मिश्रा के बारे में। तो जी हाँ, शॉर्ट मिश्रा ने यार कल एक वीडियो अपलोड किया मोदी को लेते हुए, और उस वीडियो का टाइटल था कि ये गलत है मोदी जी। तो यार मुझे समझ नहीं आया लड़का क्या कर रहा है, राजनीति खेल रहा है बैठ के यूट्यूब में या जो भी है। तुम लोग जाके वीडियो देखो और चलो छोड़ो, तुमको वीडियो भेजता हूँ, मैं तुमको थोड़ी सी क्लिप यहाँ पे दिखाई देता हूँ। शॉर्ट क्लिप मैं आपके रेडी कर चुका हूँ, तो तुम लोग देख लो। हाय एवरीवन, मैं ओम प्रकाश मिश्रा और आज का वीडियो बना रहा हूं हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के लिए। सर, अगर इस वीडियो में मैंने कुछ गलत कहा है तो आप मुझे फांसी की सजा देंगे तो मैं हंसते हंसते फांसी के फंदे में चढ़ने के लिए तैयार हूँ। बट सर, अगर इस वीडियो में मैंने सही कहा है तो हाथ जोड़ के सर रिक्वेस्ट है, इस मुद्दे के खिलाफ जरूर कोई एक्शन। सर, जिस देश का उप मुख्यमंत्री 9वीं पास होगा उस देश का विकास कैसे होगा? आज हमारे देश में एक झाड़ू साफ करने वाला 10वीं 12वीं पास चाहिए और जो इस देश को चलाएगा वो 9वीं पास। सर, वो 9वीं पास उप मुख्यमंत्री इसके लिए क्योंकि वो एक नेता के लड़के हैं। सर, कितने सारे लोग ऐसे हैं जो पढ़ाई लिखाई करके उनके पास जॉब नहीं है और बेरोजगार एक घर में बैठे हैं। वो 9वीं पास मुख्यमंत्री जिनके नीचे हजारों लोग काम करते हैं, उनके अंडर काम करते हैं, उनका कहना मानते हैं, उन्हें सलाम करते हैं, वो मंत्री अगर 9वीं पास होगा तो उस देश का विकास कैसा होगा? सर, जो इतने सारे लोगों जो पढ़ लिख के घर में बैठे उनके रोजगार नहीं है और एक 9वीं पास लड़का उप मुख्यमंत्री बन के बैठा है, इसके लिए क्योंकि उसके डैड जो पॉलिटिक्स से रिलेट करते हैं और वो तो यार देखने के बाद तो पता नहीं लड़का क्या कर रहा है, पर लेकिन आप लोग के लिए क्वेश्चन है, जाके नीचे मेरे कमेंट करना हो, मुझे बताना कि क्या ये लड़का राजनीति कर रहा है या सही कर रहा है या गलत कर रहा है। मुझे आंसर करना नीचे अपने कमेंट्स में, मेरे आपका आज का ये क्वेश्चन है। चलो बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट स्टोरी की तरफ, वो है रोस्टिंग गुरु के बारे में। तो रोस्टिंग गुरु के चैनल पे आप लोग जानते हो कुछ टाइम पहले स्ट्राइक आ गई थी, पर लेकिन अब वो रिमूव हो चुकी है। आज ही उन्होंने हम लोग को अपनी ट्विटर हैंडल पे ये इन्फॉर्म किया। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टोरी के बारे में, वो है सनम के बारे में। तो सनम जो हमारे हैं म्यूजिकर, मेरे महबूब कयामत होगी, जी हाँ, वो अब लाइव आ गए हैं, यानी कि अब उनका एक कॉन्सर्ट होने जा रहा है दिल्ली में। तो उसकी डिटेल्स कुछ उन्होंने दी है, नीचे आपके सामने स्क्रीनशॉट है, आप उसको वीडियो को पॉज कीजिए और वो पूरा पढ़ लीजिए। दोस्तों एक बार फिर यार, अगर वीडियो पसंद आया होगा, तुम लोग इसमें मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो यहाँ पूरा वीडियो देख लिया है तो वीडियो को लाइक करना यार, और कमेंट करना अपने क्वेश्चन। और जो मैंने आज का क्वेश्चन उठाया है कि ओम प्रकाश जो ये किया है वो सही किया है गलत किया है, उसके बारे में अपने रिव्यूज़ मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना। और चैनल को सब्सक्राइब करने का पहली बार है, वो डेली यूट्यूब रनिंग वीडियोस मेरे आते ही आते हैं। और एक बार फिर से भाई, टिल द नेक्स्ट डे, टिल द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।